अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व आपकी दुआओं से मैं भी ठीक ठाक हूँ। आज मैं आपको बताती हूँ कि बग़ैर कोई पान या देगची गंदी किए हम कैसे माइक्रोवेव में चाय बनाते हैं। तो मैंने इसमें 1 कप ऑलरेडी डाल दिया और अब 1 कप और डालती हूँ बिकॉज़ मुझे 2 कप चाय चाहिए। तो इसमें 2 कप ही मैं टी बैग्स के डाल देती हूँ, 1 और 2। इसको मैं ज़रा डबो देती हूँ ताकि इसका कलर अच्छा आए। तो आइए इसे माइक्रोवेव में रखते हैं। अब हम इसे 3 मिनट और 28 सेकंड के लिए माइक्रोवेव में रखते हैं और इसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि अगर आप पे डिपेंड करता है। अगर आप इसका कलर डार्क रखना चाहते हैं तो इससे ज़्यादा मिनट्स के लिए रख लें, और अगर आप इसका कलर लाइट रखना चाहते हैं तो आप इसे जल्दी कम मिनटों के लिए रख सकते हैं। लेकिन एक ही दफ़ा पे आप 3 या 4 या 5 मिनट के लिए ना रखें। अगर इसे बॉयल आ गया, अगर उबलने लगा तो ये माइक्रोवेव में सारे फैल जाएगा और फिर माइक्रोवेव भी साफ़ करना पड़ जाएगा। सो इससे बेहतर है कि आप इसे थोड़े थोड़े मिनट के बाद देखती रहें और इसका जो टेम्परेचर वो इंक्रीज़ करती रहें। आइए देखते हैं। वो जैसा कि आप देख सकते हैं टी बैग्स अपने दूध में डूब चुके हैं और मैंने इसे दोबारा 3 मिनट और 4 सेकंड के लिए ऑन कर दिया माइक्रोवेव। थोड़ी देर के बाद दोबारा मिलते हैं। तो आओ प्यारे बहन भाइयों, मैं आपको दिखाती हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी चाय बनकर तैयार हो चुकी है। अभी भी इस पे 16 सेकंड थे लेकिन मैंने जल्दी निकाल लिया। अब आपको मैं चम्मच हिला के तो दिखाती हूँ। ये देखें कितना प्यारा कलर हमारा है चाय का, कितनी फ्लफ़ी चाय हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो इसके साथ हम आलमंड क्रॉसेंट विद एप्पल फिलिंग और ये एप्पल फिलिंग टर्नओवर के साथ इसे एंजॉय करेंगे। इसके साथ ही इजाज़त चाहती हूँ। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा और मेरी दुआएं आप लोगों के साथ हैं। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह।